Girls during rainy season be like. हेलो। हाँ बहन बाहर देख कितना अच्छा मौसम हो रहा है। आज दोनों बहन नहाएंगे और रील्स भी बनाएंगे। बहन तो पागल है, बारिश के पानी में कौन नहाता है? कितना गंदा पानी होता है ये। पहले में तो पिंपल्स हो जाएंगे। हाँ बहन कह तो सही रही है तू। चल छोड़, हम नहीं नहाते। हाँ बहन छोड़, हम नहीं नहाते। Boys during rainy season be like. दोस्तों, पानी का आक्रमण बहुत ज्यादा हो चुका है। हर जगह पानी ही पानी है। तो क्या इस बहती गंगा में अपने नंगे जिस्म को डुबाने के लिए तैयार हो? हाँ तैयार है। तो आ जाओ मैदान में, तैयार कर लो अपनी सेना और कर दो आक्रमण।